वीडियो पूरी देखना। आज आपके सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है। कल 1/1/2025 को मैं न्यू ईयर पे आप सब पार्टी करेंगे, एंजॉय करेंगे। मेरा दिल कर रहा है कि जो हमारी गलियों में गाय वगैरह घूमती हैं, भूखी रहती हैं, कोई रोटी वगैरह डाल दी, दे दी तो दे दी, वरना ऐसे ही रहती हैं। कल मैं भूस खरीद के अपने मोहल्ले से, अपनी गली से सबसे पहले शुरुआत अपने मोहल्ले से करूँगा। वहाँ पे खाली प्लॉट है, मैंने देख रखा है, वहाँ पे मैं उस भूसे को डालूंगा, साफ करूँगा जगह, और जो हमारी भूखी गाय घूमती हैं उनको वहाँ खाने पीने की कुछ व्यवस्था करेंगे। कोशिश करता हूँ आप सब मेरा साथ दें। एक छोटी सी कमेंट और एक शेयर, सपोर्ट करें बस मेरे भाई।